Hi and welcome to the video. In this video, I'm going to be reviewing and reacting to Lal Singh Chaddha's latest song. This one is called Tur Kalyan. This has been sung by Ajit Singh, Shadab and Altamash Faridi. Composer is Preetam and the lyric writer here is Amitabh Bhattacharya. Before we get into the reaction or the review, make sure to hit the like button. Video pasand aaye to aakhir tak dekhna. Mujhse kuch kehna hai to comments mein dal dena. And abhi tak agar aapne subscribe nahi kiya channel ko, to make sure to hit the subscribe button and the bell icon so that whenever I drop a new video, you get instantly notified. With all that being said, let's just get right into the reaction. Beautiful. Beautiful, beautiful line. तू खुद है तमाशा भी आपे ही कलंदर है बेकार तलाशे तू दरगाह में शिवालों में जिस यार को तू ढूंढे वो तेरे ही अंदर है nice. बनी हिजर मेरा ता अंगीठिया पता कोयले वर का जल गुण कर तनु की मिलिया तुर कलिया में चलना चल दे तुर कलिया छड़ रंग दिया गलिया चल दे तुर कलिया तुर कलिया में चलना चल दे तुर कलिया छड़ रंग going into the interlude, let me quickly pause. I really want to say a lot about the song. So far, the way it started with this string instruments, guitar bhi tha aur bhi kuch do string instruments the shayad before the beat actually came in. What struck me was the lyrics. Do baatein. Pehli baat to that line, tu mila mujhe hisso mein, that sums up actually the entire love story of the film. It's not a spoiler. If you have seen Forrest Gump, you know what I mean. I will not explain more on that. If you haven't, when this film comes out, you'll understand what I'm saying. So itni behtar tarike se apne character ko us love story ko gaane mein utara hai. Amitabh Bhattacharya has done an absolutely fantastic job. Dusri baat, मुझे पता नहीं कि इसके लिए कोई सूफ़ी कलाम या किसी सूफ़ी संत की शायरी यूज़ हुई है बिकॉज दैट्स द डायरेक्शन इट्स गोइंग इन. ये बहुत मतलब हिंदू ट्रेडिशन में भी कुछ सेक्ट्स में ये है लाइक इस तरह की बातें होती है अपने अंदर ही है सब कुछ और सूफ़ी ट्रेडिशन में तो ये होता ही है. सो आई रियली लाइक दैट. अगर नहीं है और उसका इंटरप्रिटेशन है इनका
अमिताभ भट्टाचार्य का, तो इट्स रियली कमेंडेबल. म्यूजिकली स्पीकिंग अभी तक इतना एक्सप्लोर करने नहीं मिला इन द फर्स्ट लाइक 2 मिनट्स ऑफ द सॉन्ग, तो आगे देखते हैं. बट टिल नाउ आई एम रियली लाइकिंग द वाइब ऑफ द सॉन्ग. अब तक अरिजीत हैज़ नॉट कम टू द फोरफ्रंट, शायद बिटवीन द फर्स्ट शेर एंड द एक्चुअल वर्स बिगिनिंग उनका थोड़ा पोर्शन था, बट अदरवाइज आई थिंक इट्स द फरीदी, आई एम गेसिंग देयर ब्रदर्स, और आई एम नॉट श्योर, आई थिंक दे रिलेटेड, लेट मी नो इन द कॉमेंट सेक्शन डाउन बिलो. तो ऑफकोर्स क्योंकि ये कलाम उस टाइप का है, आई एम गेसिंग दे आर सूफी सिंगर्स, मैं ज़्यादा वाकिफ़ नहीं हूँ उनके करियर से, तो मुझे पता नहीं है, बट लेट मी नो. सो फार आई एम रियली लाइकिंग द सॉन्ग, लेट्स गो अहेड एंड फिनिश इट. Lot of atmospheric pads as well. सच्चा दिलदार तो वही है जो दिलबर को आजाद कर सके, Nice. जिसके हाथों हुआ दिल चकना चूर हो उसी और को सजदे में याद कर सके। Nice double vocal. ऐसे शख्स के आंसू की बूंद से किया बहन बंजर से रेगिस्तान में भी गुल खिलया, तुर गलिया में चलना चल रे तुर गलिया छठ रंग दिया गलिया चल रे तुर गलिया चल के रिची तो बैठ क्लियर पिक्चर की फिल्म में कहाँ आ रहा हूँ. So yeah, that was the song Tur Kalyan. So really liked the song. Musically, especially production-wise, for the first time, I don't have a lot to say. But what struck me were the lyrics, and I absolutely love the lyrics. But before we get into any of that, let me just tell you that I feel that this, if anybody has seen Forrest Gump, you know there's a part where running is involved. I think that is the part the song will come on. Will come at, right? Because it talks about walking alone, basically इकला चलो रे इन सिंपल वर्ड्स, और उसमें काफ़ी सूफी टाइप का कलाम भी एडेड है, और अच्छा फ्रेश पर्सपेक्टिव है उस सूफी सम पे, फ्रेश टेक है. मैं पहले हिस्से के बात मैं ऑलरेडी कर चुका, आगे भी उसी तरह का था कि गम छोड़ दे, गम की गलियां छोड़ दे, अपने अंदर झांक और पुरानी चीज़ें छोड़ दे, एंड वो फिल्म के कॉन्टेक्स्ट में भी बहुत ज़्यादा सेंस लाएगा. अमिताभ भट्टाचार्य इज इजीली वन ऑफ माय टॉप फेवरेट्स एज फार एज लिरिसिस गो इन दिस जनरेशन, तो बहुत ही बेहतरीन काम. नाउ लेट्स टॉक अबाउट वोकल परफॉर्मेंस. तो ज़्यादा फोकस इसमें
अल्तमश और शादाब फरीदी जी जो हैं उनको मिला है। दे हैव डन अ ग्रेट जॉब। कहीं कहीं पे आपको उनके कवाली का स्टाइल या वो अंदाज इसमें दिखता है, या सूफी गायकी आप कह लें तो उसका अंदाज दिखता है। व्हेन दे आर अलाउड टू टेक अ फ्लाइट बेसिकली एंड जस्ट काइंड ऑफ इम्प्रोवाइज सर्टन न्यूआंसेस हियर एंड देयर, दे डू अ ग्रेट जॉब विद दैट। और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब कोई ये दिखा दे गाने में कि जो लफ्ज़ वो गा रहे हैं वो उनके समझ आ रही हैं वो सारी चीज़ें, एंड दे आर यू नो जस्ट एडिंग अ लेयर ऑफ म्यूजिकलिटी टू ऑलरेडी वेल रिटन पोएट्री। सो आई रियली लाइक दैट। एंड एज फार एज अरिजीत सिंह गोज, आई थिंक ही वॉज नॉट यूज एज प्रोमिनेंटली इन दिस सॉन्ग। आई मे बी रॉन्ग बिकॉज देर आर अ कपल ऑफ लाइन्स वेर आई फेल्ट हु इज दिस, इज इट वन ऑफ द फरीदी पीपल और इज इट अरिजीत और हैज ही ट्वीक दिस वॉइस। देर आर सम प्लेसेज वेर आई हर्ड हिम क्लियरली बट नॉट अ लॉट। So let me know in the comments if I'm wrong, if you also felt that way. With that being said, now let's talk about the composition, arrangement, production. Composition structurally काफ़ी simple Bollywood style composition है कि एक पहले एक शेर type आया, उसके बाद दो लाइनें, फिर एक क्रॉस लाइन, देन दी हुक जो बॉलीवुड के लैंग्वेज में वो लोग कहते हैं, बेसिकली आप उसको एक लंबा वर्ड्स समझ सकते हैं, उसके बाद एक अंतरा एंड देन यू नो इंटरलूड म्यूजिक, द टिपिकल बॉलीवुड स्ट्रक्चर। बट प्रोडक्शन वाइज व्हाट आई रियली लाइक दिस, इसमें स्पेस बहुत छोड़ा गया था, बहुत सारी चीज़ें नहीं चल रही थी एक साथ, जो शायद वो एक क्रिएटिव चॉइस होगा जो अच्छा भी था। फोर फ्रंट में वोकल्स ही थे, जो भी पर्कशन चल रहा था वो भी बहुत हैवी नहीं था, वो भी कम था। गिटार स्ट्रिंग टाइप इंस्ट्रूमेंट्स थे, एम्बियंट थोड़े पैड्स और कॉर्ड्स चल रहे थे थ्रू आउट द सॉन्ग, वो कहीं भी वोकल से आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं कर रहे थे, कोई अमेजिंग बीच में सोलो नहीं आ गया, बट अच्छा था, लाइक सपोर्ट किया मेलेडी को और वो वाइब जो है गाने का उसको निभाने जैसा अरेंजमेंट और ऑर्केस्ट्रेशन था। सो आई रियली लाइक दैट। ओवरऑल दिस इज़ अ ग्रेट सॉन्ग, स्टिल नॉट माई फेवरेट सॉन्ग ऑफ द एल्बम, बट डेफिनेटली अब तक जो आया है उसके शायद टॉप थ्री में ये है। सो या एंड वो मेनली लिरिक्स की वजह से है, मैं आपको वो भी बता दूँ। सो या ओवरऑल आई रियली लाइक दिस सॉन्ग, विल डेफिनेटली बी लिसनिंग टू दिस मच मोर, एंड ये किसी ना किसी प्लेलिस्ट में ऐड करके मैं बार बार इसको ज़रूर सुनूंगा। सो दैट्स इट फॉर दिस वीडियो। इफ़ यू लाइक दिस वीडियो लीव अ लाइक, चेक आउट अदर स्टफ ऑन माई चैनल, थैंक्स फॉर वॉचिंग टिल द वेरी एंड। अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो मेक श्योर टू हिट द सब्सक्राइब बटन एंड द बेल आइकॉन, सो दैट व्हेनेवर आई ड्रॉप अ न्यू वीडियो लाइक दिस यू गेट इंस्टेंटली नोटिफाइड। विद ऑल दैट being said, I'll take your leave and I'll see you all hopefully in the next video. Bye.